गुड मॉर्निंग। एकेएम इलेक्ट्रिकल एसबीएसई में स्वागत है। आज के टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे रिवर्स फॉरवर्ड वायरिंग डायग्राम। रिवर्स फॉरवर्ड का वायरिंग डायग्राम कैसे होता है, किस प्रकार होता है, ये किस प्रिंसिपल पर काम करता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो रिवर्स फॉरवर्ड वायरिंग डायग्राम के लिए कौन कौन से इलेक्ट्रिकल पार्ट रहते हैं ये देख लीजिए। पहले एमसीबी, ठीक है, ये एमसीबी, ये कॉन्ट्रेक्टर और ये भी कॉन्ट्रेक्टर, ये ओवरलोड रिले, ये हमारा मोटर, ठीक है, ये हमारा मोटर है। कौन कौन से इक्विपमेंट है यहाँ पर? एमसीबी, कॉन्ट्रेक्टर, ये भी एक कॉन्ट्रेक्टर, ओवरलोड रिले और ये हमारा मोटर। अब ये कैसे काम करता है, इसका कनेक्शन कैसे हुआ है, ये हम लोग जानेंगे, ठीक है। अब आगे देखिए, ये आर वाई बी हमारा ये क्या है, फेस है। कितना? 3 फेज 415 वोल्ट, ठीक है, ये हमारा फेस है। इसमें 415 वोल्ट का पावर है, यानी कि 3 फेस है, 415 वोल्ट पावर है, हमारा पावर सप्लाई है, ठीक है। तो कोई भी आप कनेक्शन कर रहे हैं जिसमें फेस सीक्वेंस एकदम बहुत जरूरी है, फेस सीक्वेंस सीधा होना चाहिए, ठीक है। यानी कि कनेक्शन करने से पहले आपको ये देखना है कि हमारा फेस सीक्वेंस जो है सही है या गलत है, यानी फेस सीक्वेंस एकदम सही करना है। यानी कि आर वाई बी, तो यहाँ पर भी आर वाई बी, मतलब फेस सीक्वेंस सही है। तो फेस सीक्वेंस सही है तो हमारा जो है इक्विपमेंट भी सही तरीके से काम करेगा, ठीक है। अब आगे देखिए हम कैसे कनेक्ट किए हैं, ये रिवर्स का, ये फॉरवर्ड का, ये रिवर्स का, ठीक है। ये देखिए के है फॉरवर्ड K1, यानी कि फॉरवर्ड का कॉन्ट्रेक्टर 1, ये रिवर्स का कॉन्ट्रेक्टर 1, ठीक है। अब देखिए ये फॉरवर्ड का कॉन्ट्रेक्टर है, ये रिवर्स का कॉन्ट्रेक्टर है, ये ओवरलोड रिले है, ये मोटर है, ठीक है। अब आगे देखिए एमसीबी को जब ऑन करते हैं, जब एमसीबी को ऑन करेंगे तो सीधा हमारा फॉरवर्ड कॉन्ट्रेक्टर 1 जो है, ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रेक्टर 1 जो है, इसके इनपुट में पावर सप्लाई आएगा, ठीक है। इनपुट में ये पावर सप्लाई, ये इनपुट है और नीचे आउटपुट, इसमें भी इनपुट है और नीचे आउटपुट, ठीक है। ये भी इनपुट, ये आउटपुट, ठीक है। तो जब हमारा यहाँ पर आएगा पावर सप्लाई आ जाएगा इनपुट में। इनपुट में देखिए रिवर्स और फॉरवर्ड चलाने के लिए 2 पुश बटन और एक स्टॉप पुश बटन, यानी कि एक फॉरवर्ड का पुश बटन होना चाहिए, एक रिवर्स का पुश बटन होता है और एक स्टॉप का, ठीक है। स्टॉप का एक ही रहेगा, लेकिन रिवर्स का और फॉरवर्ड का एक एक अलग अलग पुश बटन रहता है, ठीक है। ये देखिए जब फॉरवर्ड का पुश बटन को हम लोग प्रेस करेंगे, तो फॉरवर्ड को जब पुश बटन का प्रेस करते हैं तो हमारा कॉन्ट्रेक्टर कॉइल जो है एनर्जाइज करता है, यानी कि मैग्नेट बनाता है। मैग्नेट बनाने से पत्ती जो है आपस में चिपक जाती है, यानी कि सट जाती है और पावर सप्लाई सीधा ओवरलोड रिले को आता है, और ओवरलोड रिले से हमारा मोटर टर्मिनल में, ठीक है। तो हमारा मोटर जो है क्लॉकवाइज चलने लगता है, यानी कि सीधा। क्लॉकवाइज का मतलब होता है सीधा, ठीक है, चलने लगता है। अब देखिए फिर रिवर्स पुश बटन को प्रेस करते हैं, रिवर्स पुश बटन को, देखिए ये दोनों एक साथ नहीं चलेगा, ठीक है ना। फिर स्टॉप किया जाएगा, स्टॉप करने के बाद रिवर्स पुश बटन को प्रेस किया जाता है। तो रिवर्स पुश बटन को प्रेस करेंगे तो देखिए रिवर्स पुश बटन में प्रेस किए हैं तो हम कॉन्ट्रेक्टर से वायर में कुछ चेंजिंग किए हैं। कॉन्ट्रेक्टर से जो सप्लाई आ रहा है उसके वायर में हम चेंजिंग किए हैं। जैसे आर का सप्लाई ये आर से सीधा देख लीजिए, ठीक है, आर का सप्लाई आर से आ रहा है, ठीक है। लेकिन वाई का सप्लाई जो आ रहा है उसको हम ब्लू में दिए हैं, वाई का सप्लाई ब्लू में दिए हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ ब्लू का सप्लाई जो हमारा आ रहा है, ब्लू का सप्लाई येलो में दिए हैं, ब्लू का सप्लाई येलो में दिए हैं, ठीक है। तो येलो में दिए हैं तो यहाँ पर हम लोग फेस को चेंज किए हैं, फेस को चेंज किया गया है। तो चेंज करने से क्या होगा, जब हम लोग रिवर्स का पुश बटन प्रेस करते हैं तो हमारा क्या होता है, मोटर ऐसे सप्लाई आता है क्या, क्योंकि यहाँ पर हम चेंज कर दिए हैं तो हमारा मोटर जो है
एंटी क्लॉकवाइज चलने लगता है, यानी कि उल्टा। मोटर जो है एंटी क्लॉकवाइज चलने लगता है, उल्टा। ऐसे हमारा रिवर्स फॉरवर्ड जो है वायरिंग कंप्लीट यहाँ पर होता है, हमारी मोटर चलती है। ठीक है, आज के वीडियो में बस इतना ही, और अगले वीडियो में हम इसका कंट्रोल वायरिंग डायग्राम सीखेंगे। ठीक है, इसका कंट्रोल वायरिंग डायग्राम कैसे होता है इसके बारे में हम जानेंगे। अगर आप ITI कर रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और आप गल्फ में नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, इंटरव्यू देने के लिए इंडिया में जितने भी इलेक्ट्रीशियन और टेक्नीशियन हैं, सो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।